आज हम आपको हवाई जहाज के बारे में 3 ऐसी बातें बताएंगे जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। नंबर 1, आपको जानकर हैरानी होगी कि हवाई जहाज में बाथरूम में सिगरेट के लिए एसटीए भी होता है। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि फ्लाइट में तो सिगरेट पीना मना है, फिर प्लेन में एसटीए का क्या काम। दरअसल वो इसलिए होता है कि लोगों का कोई भरोसा नहीं, ऐसे में अगर कोई सिगरेट जला ही ले तो उसे बुझाने और फेंकने के लिए कोई जगह तो होनी चाहिए। नंबर 2, कई बार हम एरोप्लेन का खाना बकवास लगता है, लेकिन सच्चाई तो ये होती है कि भोजन में कोई समस्या नहीं होती, बल्कि प्लेन में हवा के असामान्य दबाव के कारण हमारी स्वाद ग्रंथियां सुन्न हो जाती हैं, जिसकी वजह से हमें खाना अच्छा नहीं लगता। लेकिन उन्होंने भी इसका सलूशन निकाल लिया है। वो खाने में पहले से ही ज्यादा नमक उड़ेल देते हैं, जिससे हमें खाने में ज्यादा अंतर समझ नहीं आता। नंबर 3, प्लेन के टॉयलेट से ज्यादा गंदी तो प्लेन की सीट के सामने लगे हुए टेबल होते हैं, जिस पर हम रखकर खाना खाते हैं। एक रिसर्च से पता चला है कि इस टेबल के हर बेंच पर 2155 तरह के बैक्टीरिया होते हैं, जबकि टॉयलेट पर सिर्फ 265 तरह के बैक्टीरिया होते हैं। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।